बिग स्क्रीन में आपका स्वागत है। भोजपुरी सिनेमा के मशहूर सुपरस्टार पवन सिंह फिल्मों के अलावा अपने गानों को लेकर भी खूब चर्चा में रहते हैं। उनके गानों का भोजपुरी संगीत प्रेमी बेसब्री से इंतजार करते रहते हैं। पवन सिंह के गाने अक्सर सोशल मीडिया पर वायरल भी होते रहते हैं। अब वे अपने फैंस के लिए नया गाना लेकर आए हैं। पवन सिंह ने नए साल के मौके पर अपने नए गाने का फैंस को तोहफा दिया है। उन्होंने नए साल पर अपना नया गाना रिलीज किया। पवन सिंह के नए गाने का नाम चुम्मा नए साल का है, जिसमें वे शानदार डांस से दर्शकों के दिलों को जीतते नजर आ रहे हैं। चुम्मा नए साल के गाने को इस साल 1 जनवरी को यूट्यूब के वेब म्यूजिक चैनल पर रिलीज किया गया, जो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल भी हो रहा है। इस गाने में पवन सिंह जबरदस्त डांस करते दिखाई दे रहे हैं। चुम्मा नया साल के गाने को पवन सिंह ने अपनी जोरदार आवाज में गाया है, जबकि इस गाने के बोल जाहिद अख्तर ने लिखे हैं। वहीं चुम्मा नया साल के में छोटे बाबा का म्यूजिक है। भोजपुरी संगीत प्रेमी इस गाने को खूब पसंद कर रहे हैं। खबर बनाने तक पवन सिंह के गाने चुम्मा नया साल के को यूट्यूब पर 2,70,000 से ज्यादा बार देखा जा चुका है। आपको बता दें कि बीते दिनों पवन सिंह का भोजपुरी सिनेमा के मशहूर सिंगर और अभिनेता खेसारी लाल यादव के साथ विवाद देखने को मिला था, जिसके बाद दोनों एक दूसरे पर सोशल मीडिया के जरिए आरोप प्रत्यारोप लगाने लगे थे। वहीं इस पूरे विवाद में पवन सिंह की एक्स गर्लफ्रेंड भी उतर गई थी और अभिनेता के खिलाफ बयानबाजी भी की थी। पिछले दिनों इन तीनों भोजपुरी कलाकारों ने अपने बयानों से पूरा माहौल गर्म कर दिया था। पवन सिंह और अक्षरा सिंह काफी बेहद करीबी हुआ करते थे, बाद में दोनों के रिश्ते बिगड़ गए। इसके बाद कई हैरान कर देने वाली चीजें सामने आई। बात करें पवन सिंह के वर्क फ्रंट की, तो वे इन दिनों अपनी कई फिल्मों को लेकर चर्चा में हैं। वे जल्द ही हम हैं राही प्यार के, मेरा भारत महान और स्वाभिमान सहित भोजपुरी की कई फिल्मों में नजर आने वाले हैं। सो गाइस, क्या कहना है आपको पवन सिंह के इस गाने के लिए, प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और देखते रहिए बिग स्क्रीन।